কালি যদি আমার অসমৰ বাগান বিক্ৰী কৰি দিয়ে আমাৰ মানুহ ক'ত যাব ক'ত কাম কৰিব আপোনালোকেতো চাকৰিও নিদিয়ে আমিতো ভাবিছিলোঁ বিজেপিকে ভোট দিম কিন্তু তেখেতসকলে কাম কৰা নাই যেহেতুকে চৰকাৰ থাকোঁতে থাকোঁতে যদি আমি নিৰুপায় হ'ব লগা হয় তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াত বিকল্প অন্য চৰকাৰৰ প্ৰতি আমি চিন্তাধাৰা কৰিব লাগিব উপায় নাই এটিএম খোলাটো কি ডাঙৰ কথা এইটো পৰিৱৰ্তন হ'ল নেকি লেবাৰ মিনিষ্টাৰ আছিল পল্লৱ লোচন দাস ই নিজে কৈছে স্পষ্টভাৱে যে চাহ শ্ৰমিকৰ দৈনিক মজুৰি যদি বঢ়াই দিয়া হয় তেতিয়াহ'লে বাগানটো বন্ধ হ'ব যিবিলাক মোবাইল দিছিল এই হাতত ঠৰকা ঠৰকি কৰি আমাৰ ভাষাত কয় এইবিলাকতো এতিয়া বেয়াই হৈ গ'ল যে তেওঁলোকে যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে সেই প্ৰতিশ্ৰুতি ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰিলে 350 এইটো আমাৰ হাজিৰা আপোনালোকৰ পকেটৰ পইচা নালাগে আমাক হয় না নহয় नमस्कार जोहार दोस्तों, मेरा नाम अरूप है और स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube चैनल व्यू प्रांगापर में। दोस्तों, प्रदीप नाग का तो आप लोगों ने भाषण सुना ही होगा। प्रदीप नाग जब भी लोगों के बीच में आते हैं तो एक शेर की तरह भाषण देते हैं और आसपास के लोगों में एकदम जोश जगा देते हैं। तो प्रदीप नाग क्या कहते हैं? प्रदीप नाग कहते हैं कि वी आर ट्राइबल पीपल, हम लोग ट्राइबल पीपल है, हम लोगों को ST देना होगा सरकार को। आमी कोलो जे वी आर आदिवासी, वी आर आदिवासी उरांग मुंडा सांताल खाड़िया इब्लाक होय আমাক কোনো বেলেগ গছৰ লগত কোনোবা উদ্ভিদ লগত আমাক জড়িত কৰিব নালাগে। তো সেইটোৰ কাৰণে উই আৰ বাই বাৰ্থ আদিবাসী মানে ট্ৰাইবেল, ট্ৰাইবেল মানে আদিবাসী। সেইটোৰ কাৰণে আমাৰ যিটো ক্ৰাইটেৰিয়া ST পাবৰ কাৰণে এইটো টোটেলি কমপ্লিট আছে। সেইটোৰ কাৰণে আমাক ST কৰণ দিব লাগে আৰু আমি ST পাব লাগে। দুনিয়াৰ যিকোনো কোণত যাওক আদিবাসীবিলাক ট্ৰাইবেল হয়। আজি আপোনালোকে কিয় মানে এৰিয়া ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন কৰি পেলাই আমাক ডিচিডল কৰি ৰাখিলে 1950 আপোনালোকে? সেইটো আমি মোদীক ক'লো, মোদী নিজে ক'লে মই অহাৰ লগে লগে ডিষ্ট্ৰিক্টকৰণ কৰাম, কিন্তু তেখেতে নকৰালে। মাত্ৰ কি কৰি আছে এতিয়া, 3000 টকা ল আৰু ভোট দে, মানে বিজনেছ। লেকিন কিয় আপুনি কবি ইয়ে সোচা হয় কি যে সংবিধান মে আমাৰ যে ভাৰত কা সংবিধান হে, সংবিধান মে উসপে ST পানি কে লিয়ে কিয়া কিয়া ক্রাইটেরিয়া হোতে হ্যায় উসকো ফুলফিল কৰনা পড়তা হয়। আর্টিকল 366 হ্যায় जिसमें जो ST का डेफिनेशन दिया गया है, क्या उसमें उस जो क्राइटेरिया को आप क्या फुलफिल करते हैं? क्या आपने सोचा इस बारे में? क्या जो असम के आदिवासी लोग हैं क्या उनको ST मिल जाएगा, या फिर वे ऐसे ही आंदोलन कर रहे हैं, अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं? तो आइए इस सवाल का जवाब आज हम इस वीडियो में ढूंढेंगे और आपको बताएंगे कि जो हमारे संविधान में आर्टिकल 366 पे जहाँ पे बताया गया है कि अगर किसी को ST देना होगा, अगर किसी जाति को ST देना है तो उसको इन सब क्राइटेरिया पे उतरना पड़ेगा, उनके पास ये चीज होना पड़ेगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। আমি সাংবিধানিক রাইটে খুঁজিছো, 3000 টকা খোঁজা নাই। ঠিক তেনেকে এটা বিভিন্ন জনগোষ্ঠীক অটোনমাস কাউন্সিল দি দিছে, ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিল দি পেলাই সিহঁতৰ পৰা ভোট আদায় কৰি আছে। নট অনলি আমাৰ আদিবাসী বিলাকক, অন্য জনগোষ্ঠীক ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিল দি পেলাই সিহঁতৰ ভোট আদায় কৰাৰ ধান্দাতে লাগি আছে। এইটো এটা বিজনেস, এইটো আমি বিজনেস কব কাৰণে আজি বাধ্য। যিটো আমি এটা চৰকাৰ ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্ট আহিলে এটা ষ্টেটৰ কাৰণে ভাল কাম কৰে, ডেভেলপ কৰে, জনগোষ্ঠীবিলাকৰ কাৰণে যি বস্তু লাগে সেই বস্তু দিয়ে, কিন্তু আজি তেখেতসকলে আমাৰ আইডেণ্টিটিটো খতম কৰি দিছে। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो ST SC का Part 3 है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि ST पाने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया फुलफिल करना होता है। तो असम में ये काफ़ी लंबे समय से असम के आदिवासी लोगों का ये कहना है कि ये मानना है कि हम लोग ट्राइबल पीपल है, लेकिन फिर भी सरकार हमें ST स्टेटस का दर्जा नहीं दे रहे हैं। तो आर्टिकल जो हमारे 366 में, जो संविधान में हमारा बताया गया है कि ST पाने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ता है, तो सबसे पहला जो क्राइटेरिया है जो फुलफिल करना पड़ेगा वो है कि जो लोग जो जिस स्टेट में लोग रहते हैं वो जो लोग हैं काफ़ी उनको पुराना होना होगा, मतलब सबसे पुराना जाति जिसे इंडिजिनियस पीपल कहते हैं, जो स्टेट बनने से पहले ही वहाँ बस चुके थे, या फिर स्टेट का जब तक नाम नहीं पड़ा था तब से वह यहाँ रहते हैं, या स्टेट का बाउंड्री जब डिसाइड नहीं हुआ था तब से यहाँ है, यानी कि सबसे पुराना जाति अगर है वो वहाँ के, तो उनको ST दे सकती है सरकार। तो ये पहला प्रावधान में लिखा गया है। दूसरा प्रावधान क्या कहता है? दूसरे क्राइटेरिया में कहा गया है कि जो वो जाति है उनका जो क्या है कल्चर है वो दूसरे लोगों से काफ़ी डिफरेंट होना होगा, यानी कि जो दूसरे लोगों का कल्चर है उनसे उनका कल्चर बहुत ही अलग होना होगा। जैसे कि आदिवासी लोगों का कल्चर है कि जैसे कि उनका जो पहनावा होता है वो अलग होता है, वो टुसू पूजा मनाते हैं, अलग तरह की जो उनका उनका जो पूजा पाठ होता है वो अलग तरह के होते हैं, वो तिल लेके निकलते हैं, जो उनका ट्रेडिशन है
इस तरह से वो लोग मनाते हैं, यानी कि जो सामान्य लोग जो करते हैं, जो उनका जो कल्चर है उससे काफ़ी अलग है। तो एसटी पाने के लिए ये क्राइटेरिया होना पड़ेगा कि उनका जो कल्चर है वो सामान्य लोग से अलग होना पड़ेगा। तो ये दूसरे नंबर पर रखा गया है क्राइटेरिया को। तो आप अगर तीसरे नंबर की बात करें, तीसरे नंबर पे इस क्राइटेरिया में बताया गया है कि जो आदिवासी लोग हैं उनको अगर एसटी देना होगा तो उनका जो क्या होता है, वो सोशली आइसोलेटेड होते हैं। सोशली आइसोलेटेड का मतलब क्या है कि जो उनकी जो कल्चर है वो अपने कल्चर में ही खुश रहते हैं, दूसरों की जो कल्चर को जल्दी अपनाते नहीं, यानी कि कहा जाए तो अपनाते ही नहीं है, यानी कि अपने ही आप में खुश रहते हैं, मतलब दूसरों के साथ इतने घुलते मिलते नहीं है। तो इस तरह के लोगों को एसटी के स्टेटस के दर्जा में लाया जा सकता है। मतलब ये तीसरा प्रावधान है कि इस तरह के लोगों को शेड्यूल ट्राइब कहा जा सकता है। अब चौथे नंबर पे क्या कहा गया है, चौथे नंबर पे इस क्राइटेरिया में कहा गया है कि जो शेड्यूल ट्राइब के लोग होते हैं वो जियोग्राफिकली आइसोलेटेड होते हैं। तो अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब देखिए, जो शेड्यूल ट्राइब के लोग जो होते हैं वो ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में रहना पसंद करते हैं, या फिर कह लीजिए जंगल जैसे इलाकों में रहते हैं, या मान लीजिए कि जो वो अपने जो ज़मीन पे जो उगाते हैं, जो खेती करते हैं, जो उनको आसपास जो मिल जाता है, शिकार करते हैं, इस तरह के चीज़, मतलब कि जो ज़मीन जो उनके पास होता है ज़मीन से जुड़े हुए रहते हैं, जो मिलता है वही खा लेते हैं, उसी से ज़िंदगी जीते हैं, मतलब एक जगह पे ही रहते हैं, बहुत ज़्यादा इधर उधर मतलब नहीं जाते हैं, अपनी ज़मीन से वो बहुत प्यार करते हैं। तो अगर ऐसा पाया जाता है किसी जाति में तो उस स्टेट के, तो उनको इस क्राइटेरिया में रखा गया, ये चौथा नंबर है। तो अब पाँचवें नंबर पे क्या आता है, अब पाँचवें नंबर पे क्या आता है, पाँचवें नंबर पे इस आर्टिकल पे लिखा गया है कि जो शेड्यूल ट्राइब के लोग होते हैं उनको शेड्यूल ट्राइब कहा जाएगा जो ज़्यादा मॉडर्न नहीं होते हैं। अब ज़्यादा मॉडर्न नहीं होते हैं, इसका मतलब क्या है कि ज़्यादा मॉडर्न नहीं होते हैं, मतलब जैसे कि शहर में जैसे लोग रहते हैं वो लोग ऐसा नहीं होते हैं, वो लोग से वो अलग होते हैं, और उनका जो दिमाग जो होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं चलता है, मतलब बहुत भोले भाले होते हैं, सिंपल होते हैं, मतलब इतना वो मतलब मगजमारी नहीं करते हैं, जैसे कि आमतौर पर जैसे बहुत लोग होते हैं ना, जैसे कि बहुत दिमाग लगाते हैं, यहाँ से पैसा कमाना है, वहाँ से पैसा कमाना है, किसी को ठगना है, मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूँ, मतलब इस तरह के जो दिमाग है वो इस तरह के वो लोग दिमाग नहीं लगाते हैं, मतलब बहुत सीधे साधे होते हैं। तो इसीलिए इन लोगों को अलग से कोटा दिया जाता है जो शेड्यूल ट्राइब का, ताकि जो जो ज़्यादा बुद्धि वाले लोग हैं तो वो लोग इस तरह के जो सीधे साधे लोगों को ठग के इनके ऊपर जो दबाव ना बना सके। तो यही है वो पांच बातें जो आर्टिकल 366 में कही गई है। मोटा मोटी तौर पे ये कहा गया है कि ये जो पांच पॉइंट है, अगर ये उन लोगों से उन जाति से अगर मिलता जुलता है, अगर उनके जाति में अगर ये पाया जाता है ये पांच चीज़ें, तो उनको हम शेड्यूल ट्राइब घोषित कर सकते हैं, उनको शेड्यूल ट्राइब का दर्जा दिया जा सकता है। तो इन चीज़ों को समझने के बाद अब शायद आप ये खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आप एसटी कैटेगरी में आते हैं कि नहीं, ये शायद मुझे भी कहने की ज़रूरत नहीं है। तो हम आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपको शेड्यूल ट्राइब के बारे में काफ़ी जानकारी मिली होगी कि कैसे किसी जाति को शेड्यूल ट्राइब घोषित किया जा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे हम किसी वीडियो में आसाम के जो आदिवासी हैं उनके इतिहास पर डिस्कस करेंगे और आपको और भी विस्तार से बताएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह बढ़ाइए, और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल वीओ प्रांगापरा को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।